फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल एसएस ग्लोरी में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अल्फाबेट से कुछ एनिमल के नाम। APE एप मीन्स लंगूर। BEAR बियर मीन्स भालू। CAT कैट मीन्स बिल्ली। DOG डॉग मीन्स कुत्ता। ELEPHANT एलिफेंट मीन्स हाथी। FROG फ्रॉग मीन्स मेढक। HORSE हॉर्स मीन्स घोड़ा। JACKAL जेकल मीन्स सियार। KANGROO कंगारू मीन्स कंगारू। LION लायन मीन्स शेर। MONKEY मंकी मीन्स बंदर। NUTRIA न्यूट्रिया मीन्स न्यूट्रिया। OWL आउल मीन्स उल्लू। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा।